ये Hyundai एलेंट्रा गाड़ी है। इसका इलेक्ट्रिक जो स्टीयरिंग होता है, इसका मोटर में अंदर से साउंड आ रहा है। ये इसका स्टीयरिंग का मोटर है। इसको हम लोग अभी ओपन करते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर कस्टमर का कहना था एक साउंड आ रहा है, एक टक टक करके एक साउंड आता है इसके अंदर। तो इसको हम लोग खोलते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। ये इसका अभी मोटर हम लोग खोल लिए हैं, स्टीयरिंग, ठीक है। ये इसका स्टीयरिंग है, मोटर जो इलेक्ट्रिकल होता, इसको हम लोग ओपन कर लिए हैं। ये देखिए, इसको खोलते हैं और इसके अंदर ये लूज हो गया था, इसके लिए साउंड आ रहा था। ये अभी फिक्स करने जा रहे हैं, फिक्स हो रहा है।